जय सिया राम। कैसे हो सब लोग यूट्यूब में, मेरे चैनल में मैं सभी का स्वागत करती हूँ। कैसे हो सब लोग? मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज बहुत दिन के बाद मैंने सोचा कि एक मिनी ब्लॉग डाल देते हैं। जितने लोग हमारे सब्सक्राइबर हैं, कम से कम उनका इंतजार तो ख़त्म होगा। टाइम ही नहीं मिल पा रहा। ये रही हमारी प्यारी सी गुड़िया, मतलब मेरी भतीजी है जी, मेरी बेटी से भी ज़्यादा क्यूट है। देखो, हमने भी बिंदी लगाई तो इसने भी बिंदी लगा दी। देखो बाबू खड़ी हो, बाबू खड़ी हो, खड़ी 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 हो। देखो खड़ी हो गई। बाबू इधर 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 आ जाओ। बाबू मम्मी कहाँ गई? मम्मी कहाँ गई? चली गई मम्मी। बो नाचो, बो नाचो। कहो हाय। बुआ बुआ कहो हाय। हाय कहो हमें सपोर्ट करो। हाँ, और हमसे प्यार करो। कहो बहुत सारा। हमारा वीडियो देखो। अगर अच्छा लगे तो लाइक करो। कहो लाइक करो। ऐसे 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 करो। कहो लाइक करो। कहो बाय। तो ठीक है, ठीक है। कहो फिर मिलेंगे। तो आपने देखा, क्यूट बोलती है मेरी बेटी, मेरी भतीजी मतलब।